अगर आप ये खेल को सुलझा पाए तो 3 लाख रुपया जीत सकते हो। असल में ये एक शाही खेल है जिसको राजा द्वारा खेला जाता है। 3 दिन पहले राजा ने घोषित किया है, अगर जो भी इस खेल को सुलझा पाएगा उसे इनाम के तौर पर 3 लाख मिलेगा। इस खेल में आपको बीच में फंसा हुआ रिंग को बाहर निकालना है और रिंग को चारों तरफ से रस्सी ने रोक के रखा है। मुख्य बात तो ये है कि आपको बिना धागा को काटते रिंग को बाहर निकालना है। अगर आप इस रिंग को बाहर निकालने की कोशिश करते हो तो आपको ये गोल आकार की वस्तु पकड़ के रख लेगा। मैं आपको करके दिखा देता हूँ, पर उसे देखने से पहले बेटा, अगर तू महादेव का सच्चा सेवक है तो फॉलो करके कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। ऐसा करते ही सपने में सत महादेव दर्शन देंगे। पहले आपको गोल आकार का वस्तु को एक ही साथ रखना है। उसके बाद रिंग को ऊपर निकाल के उसके अंदर बल को रखना है। रिंग को बाहर निकाल के बॉल से निकलने से रिंग निकल जाती है।